कैसे गांव के इस गरीब लड़के ने अपनी कलाकारी से अंबानी जी को भी अपने सामने झुकने पर मजबूर कर दिया। दरअसल आज ये लड़का अचानक से अंबानी जी के पास जाता है और बोलता है, मुझे अभी के अभी 10 लाख रुपए चाहिए क्योंकि मेरी माँ हॉस्पिटल में है, लेकिन आप टेंशन मत लो, मैं आपको 10 लाख रुपए के बदले में कुछ ऐसा बना कर दूंगा जिसकी कीमत करोड़ों में होगी। तो अंबानी जी कहता है, ठीक है, तुम्हारे पास आधे घंटे का समय है, अगर तुम इस आधे घंटे में कुछ ऐसा बना देते हो जिससे मेरा दिल खुश हो जाए तो मैं तुम्हें 10 लाख रुपए दे दूंगा, लेकिन अगर नहीं बना पाए तो मेरा टाइम बर्बाद करने के लिए मैं तुम्हें जेल में डलवा दूंगा। ये सुनते ही ये लड़का बिना किसी हिचकिचाहट के अपना काम शुरू कर देता है, क्योंकि बात इसकी माँ की इलाज की थी। और लास्ट में तो ये लड़का कुछ ऐसा बना देता है जिसे देखकर अंबानी जी क्या आप भी हैरान रह जाओगे, लेकिन यार वो कितना ज्यादा छोटा सा खूबसूरत घर बना दिया।